दोस्तों, यदि बच्चे को आप सर्दी खांसी की दवाई दे रहे हैं, उसके बाद भी सर्दी जुकाम बच्चे का ठीक नहीं हो रहा है, तो इसका सबसे प्रमुख कारण है कि आप बच्चे को ऐसी चीजें खिला रहे हैं जो शरीर में कफ को बढ़ाती हैं, जिससे दवाई का असर भी नहीं हो रहा है। तो आप बच्चे को क्या चीजें नहीं खिलाएं? केला ना खिलाएं, दही नहीं खिलाएं, फ्रिज का ठंडा पानी या फ्रिज से निकाले हुए ठंडे फ्रूट्स का सेवन बिल्कुल भी ना कराएं, चॉकलेट ज्यादा ना दें, आइसक्रीम ना खिलाएं। अगर आप ये सब चीजें बच्चों को नहीं खिलाएंगे उस समय काल में जब बच्चे को सर्दी जुकाम है, तो उससे दवाई का असर तुरंत होता है और बच्चे की सर्दी खांसी यूं ठीक हो जाती है। जय आयुर्वेद।